happy independence to all Bhopal Vasi. All right. So, mera message for Independence Day ye hai that get independent from your fear of getting ill because of virus. Precautions lein aur workout shuru kare. Jo ek dar baitha hai gym mein aane ka, ye aap Vishal Immunity Booster Center iska pura dhyan rakh raha hai that you get a safe, hygienic and well-guided area for workout, exercise and your sports, badminton, table tennis and all. So we take care by frequent and timely sanitization of all the equipments and disinfecting our floor areas and timely fogging. And there are many other protocols that we are following to keep your workout and you and us safe from the spread of virus by all following that SOP that is released from government. And plus we have some pre-workout and post-workout rituals also jisko aap follow karenge, so that will definitely boost your immunity. Like jab aap gym mein aate hain, jab Vishal Immunity Booster Center mein aap aayenge, to aap ghar se gargles karke aaye, steam leke aaye, kaadha peke aaye. We do also supply kaadha workout se pehle, hum bhi aapko kaadha shot dete hain. So these things will help you to keep your lungs, your air passage healthy and free of viruses. And then when you go back from workout, we recommend you that aap ghar jaake shower lijiye, again take steam, again do gargle and then take rest. Take high protein diet and be on vitamin C supplements, either natural or just take supplements. Okay, so just get rid of this fear of coming to gym. Vishal Immunity Booster Center is there to help you. And hum time slot booking ki jo apps hain wo hum aapko provide kara sakte hain. I mean, we are doing that. Aapka time slot book kariye 90 minutes ka jo workout hoga, so that way we will be like maintaining minimum number of members taki aapko bhi open space mile for workout. Minimum number har zone mein. This Vishal Immunity Booster Center is the only gym in Bhopal where you get, it's a multi-zone ultra structure where you have many 6 to 7 to 8 zones which are independent from each other. So you get a aerated, ventilated big area for workout, and we have mandated that area with specific number of people. You cannot cross that limit. Like in one zone, if you are taking 5 members, then 5 members. So there's a lot of space for you to work out. And the rest is all up to you. Join Vishal Immunity Booster Center and apni ek aadat bana lijiye, exercise ek healthy lifestyle banaiye to keep your immunity strong and to stay stress free. So humko corona ko harana hai, isko apnana hai. Happy Independence Day again. Bye bye. के सभी निवासियों की भोपाल पुलिस एवं थाना गौतम नगर पुलिस की तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। मैं इमरान अंसारी, भोपाल मीना बाजार सेल्स है और
15 अगस्त की शुभकामनाएं सभी को। सभी भोपाल शहरवासियों को और सभी देशवासियों को चैनल SW24 के माध्यम से मेरी ओर से स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। इस वर्ष का स्वतंत्रता दिवस कोरोना महामारी के कारण शायद हम उतने उत्साह से नहीं मना पा रहे हैं। इस कोरोना महामारी से पिछले कुछ महीने से पूरा विश्व पीड़ित है और ये बीमारी अभी इतनी जल्दी समाप्त होने की नहीं है, अगले कुछ महीने और चलेगी, तो हमें और सावधानी रखने की ज़रूरत है। अनावश्यक रूप से घर से बाहर न निकलें। आवश्यक काम होने पर घर का कोई एक सदस्य घर से बाहर निकले। घर से बाहर निकलते समय हमेशा मास्क लगा रहे हैं। मास्क को नाक और मुंह दोनों को कवर करना ज़रूरी है। अपने बिना धुले हुए हाथों को अपने मुंह, नाक और आंखों पर न लगाएं और भीड़ भाड़ से बचें। अगर हम बाजार या कहीं और किसी काम से भी जा रहे हैं तो ध्यान रखें कि भीड़ भाड़ जहां बहुत ज़्यादा लोग इकट्ठे हों, कोशिश करें कि ज़्यादा लोग इकट्ठे ना हों। दूरी बना के रखें, 2 गज की 6 फीट की दूरी बना के रखें, मास्क लगा के रखें और अपने बिना धुले हुए हाथों को अपने मुंह, नाक और आंख पर ना रखें। ये 2-3-4 बातें अगर याद रखेंगे तो हम कोरोना महामारी को निश्चित रूप से हरा सकेंगे, इससे बच सकेंगे और इन्हीं सभी बातों को ध्यान में रखते हुए शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद। कॉमिस चिल्ड्रेन एंड जेंडर हॉस्पिटल डायरेक्टर। हम लोगों का एक छोटा सा हॉस्पिटल है करौत हाउसिंग बोर्ड पर, चिल्ड्रेन एंड जेंडर हॉस्पिटल, जहाँ पर हम कोशिश कर रहे हैं कि सारे पेशेंट जो भी हैं मरीज उनको अच्छी से अच्छी व्यवस्था, इलाज और कम पैसे में अच्छा इलाज और व्यवस्था उपलब्ध कराएँ। आज 15 अगस्त के उपलक्ष्य में सारे शहरवासियों को, हमारे सारे जान पहचान वाले उन लोगों को, दोस्त यारों को, अपने सारे डॉक्टर स्टाफ को, नर्सिंग स्टाफ को इस 15 अगस्त की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। और मैं चाहता हूँ कि अपन सारे हिंदुस्तानी और सारे लोग मिलजुल के एक साथ इस त्यौहार को बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करें। मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। हाईटेक हॉस्पिटल करोद और डॉक्टर अमित गौर की तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं। ये जो समय चल रहा है कोरोना काल, जिसको नाम दिया है, बहुत ही विकट समस्या आई है देश पर। सभी देशवासियों से मेरी प्रार्थना भी है और समझाइश भी है कि सभी इससे बचने का प्रयास करें। अपनी रोजमर्रा की जो नीड है वो तो सभी लोगों को पूरा करना रहता है, लेकिन जितना अपने हाथ में है सुरक्षित रखना उतना रहें। मास्क का प्रॉपर यूज़ करें, हैंड वॉश प्रॉपर करें, डिस्टेंसिंग का पालन करें, एक दूसरे से दूरियां बना के रखें, जिससे हम अपना और अपने परिवार को सुरक्षित रख सकते हैं। हमारे हॉस्पिटल में सारी सुविधाओं का, हमारा हॉस्पिटल सारी सुविधाओं के साथ हमने स्टार्ट किया है, जिसमें आइसोलेशन से लेके सारे सर्जिकल और मेडिकल मैनेजमेंट है। हम भी लोग भी कोरोना की वजह से जो भी उसके अंतर्गत नियम हैं उनको पालन करते हुए सुचारित रूप से चला रहे हैं। फिर भी दिन पे दिन पूरे शहर में, पूरी दुनिया में कोरोना बढ़ ही रहा है, इसलिए इस विकट समस्या को हल्के में ना लें और कोशिश करें कि हम अपने आप को और हमारे परिवार को सुरक्षित करें।
भैया भैया फोटो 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 स्वतंत्रता दिवस की शुभकामनाएं। आज का दिन संकल्प का दिन है। प्रधानमंत्री जी ने संकल्प किया है आत्मनिर्भर भारत के निर्माण का, आत्मनिर्भर भारत के लिए आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश का हमारा संकल्प है। मैं प्रदेशवासियों से अपील करता हूं कि आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश सबके सहयोग से बनेगा। हम अपने पूरी क्षमता को जो भी काम हमारी तरफ है उसको बेहतर करने के लिए पूरी क्षमता झोंक कर आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश बनाने के काम में जुटे। आप सबको स्वतंत्रता दिवस की शुभकामनाएं।
माता की जय। भारत माता की जय। भारत माता की जय। आज उस झंडे को नमन किया है जिसको हाथ में लेकर हमारे स्वतंत्रता संग्राम के सेनानी उन्होंने देश को आजाद कराया। इसी झंडे को हाथ में लेकर मतवाले और मस्ताने जो देश की आजादी के लिए चल रहे थे, मेरा पद रंग दे बसंती छोड़ा, ध्वजारोहण हुआ, सलामी शस्त्र हुई, उसके साथ वीरों को नमन भी किया। वो वीर जिनके बलिदान से आज भारत आजाद हुआ है, और इसलिए आज वीरों को नमन करते हुए इस स्वतंत्रता दिवस की 15 अगस्त की मैं सभी प्रदेशवासियों देशवासियों को बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई देता हूँ। से अच्छा।